क्या नाम है जी? मनीष कुमार सर। मनीष कुमार। जी। सुनने में आया टॉपर हैं आप। नहीं सर। टाइपिंग में भी टॉपर तुम? जी। गुड गुड। कितने दिन से आप टाइपिंग कर रहे हैं? 15 दिन सर। 15 दिन। लगभग कितने मिनट करते हैं? 10-15 मिनट। 10-15 मिनट डेली है ना? जी। चलिए, गुड परफॉर्मेंस। थोड़ा और फास्ट करिए। गुड। अभी तक का टेस्ट में आपका सही चल रहा है स्कोर, है ना? फास्ट करिए और फास्ट करिए। हाँ, आपने इजी वे लिया है लेकिन टाइपिंग थोड़ा फास्ट है, ठीक है? गुड गुड। थोड़ा और फास्ट। ऐसा टाइपिंग होना चाहिए कि हम रिकॉर्डिंग करें और रिकॉर्डिंग ना हो पाए, समझ में आ रहा है ना? एकदम धड़ाधड़ हाई लेवल में हो जाएगा, अभी तो शुरुआत है। गुड। थोड़ा और कंसिस्टेंसी बनाइए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। और फास्ट होगा ना कि इतना ही रहेगा? होगा सर। और होगा ना? गुड। और चलते रहिए, थोड़ा और 10 सेकेंड और पेशेंस बनाए रखें। थोड़ा सा फास्ट करने का भी प्रयास करिए। फिंगर वगैरह भी जो रख रहे हैं सही तरीके है ना? हैंड्स को ऐसे ही रखना है, सारे फिंगर्स को ऐसे ही रखने हैं जैसे रखें आप, है ना? तब जाकर टाइपिंग फ्यूचर में अच्छा हो पाएगा। गुड। स्टॉप है।